हेलो फ्रेंड, नमस्ते। वेलकम टू माय चैनल अरुणा एंटरटेनमेंट। मैं आप लोगों के लिए आज एक वीडियो बना रही हूँ। देख के बताइएगा कैसा है। लेट्स स्टार्ट। आज मैं चिकन लॉलीपॉप बना रही हूँ चुना के घर पे। चिकन विंग्स लॉलीपॉप भी दिखाई दे रहा होगा आपको। अभी मैं स्टार्ट करूँ, जस्ट काट रही हूँ। अभी मैंने विंग्स को काट के रेडी कर दिया। अभी इसको मैं मैरिनेट करूँगी। आप देख सकते हो विंग्स ये लॉलीपॉप के लिए रेडी है। एक विंग्स में दो निकलते हैं, तो कोई तो कितना बड़ा बड़ा देखो। इसको मैंने काटा नहीं है, मैंने पूरा ऐसा बड़ा ही रख दिया। तो इसमें टोटल 12 है। 3 6 7 8 9 10 11 12 देखो, है ना कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। सो अभी मैं इसको मैरिनेट करूँगी। सो इसमें मैंने थोड़ा सा टेस्टिंग अजीनोमोटो डाल दिया। सो थोड़ा तीखा बनाएंगे तो इसलिए हमने मिर्ची पाउडर डाल दी। ये लॉलीपॉप जो है तीखा ही अच्छा लगता है, टेस्टी होता है, चटपटा सा तीखा तीखा सा। तो इसलिए मैंने चिली पाउडर डाली। आप लोग अपने हिसाब से डालें कितना तीखा पसंद करते हो। और फिर इसमें मैंने ये धनिया पाउडर डाल दी। धनिया पाउडर डाल दिया। सो अभी इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर डाल दी। सो अभी इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करना पड़ेंगे। सो मैंने यहाँ देखा पकने के लिए अभी मैंने इसको छोड़ दी। सो अभी पकने के लिए देखते हैं, फिर पकने के बाद आपको दिखाएंगे। अभी जुम्बर यहाँ सब मजा हाँ, तो पकने के बाद यहाँ नाखून देखी रहा वीडियो हाँ अलिक जुम्बर हाँ, बस पकने के बाद आपको दिखाएंगे थोड़ा देर में। अभी ऐसे पक रहा है। अभी तो हल्के आंच में बना रही हूँ मैं इसको। थोड़ा पलट दो, थोड़ा पलट दो इसको। ऐसे करके पलट रही हूँ तो चारों तरफ पकड़ना पड़ेगा। ये थोड़ा तेल फैल गया ना, बर्तन थोड़ा फैला फ्लैट है तो इस वजह से ऐसे करते रहो। सो अभी हो गया। अभी मैं इसको निकालूंगी। हो गया ये, अभी निकालती हूँ, रख दूँ। लॉलीपॉप भी है हमारा। अभी खाने के लिए हम लोग सब स्टार्ट चलो के लिए रेडी होंगे। और हमारे लॉलीपॉप के साथ ना बोल भाई, लॉलीपॉप के साथ मोमो भी है, वेज मोमो। सर्भिसिङ हुँदैछ। ए लॉलीपॉप हो नि त नि, आमा बोलेको होला। आज पार्टी कोक भी है, कोक नहीं काम्पा। अचार भी आउँदैछ। तो फ्रेंड अभी हम लोग खाने की तैयारी में हैं। आप लोग भी ज्वाइन कर सकते हो आके। पहिला टेस्ट गर त अन्त भन्नु ल कस्तो भयो, रिभ्यू दिनु ल। नुन चर्को भयो कि मैले त अलिकति मात्रै चाखेँ। बनाउने चाहिँ उयो है, नुन पो चर्को भयो कि है, कस्तो भएछ? मिठो भएछ कि भएन? मिठो भएछ साँच्ची नै? कस्तो भएछ? कैसे हुआ? टेस्टी लॉलीपॉप मिठो भएछ। रिभ्यू फिनिश्ड, खत्म। खै छोड़ो तो खत्म भयो अब। सो फ्रेंड आज के लिए मेरा वीडियो यहीं पर समाप्त करी हूँ। आप लोग भी देखिए, बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए अपना लाइफ। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए, आप लोग प्यार बनाए रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू ऑल। कोल्ड ड्रिंक्स बाकी है? कोल्ड ड्रिंक्स तो बाकी है ना, 2 है। बाकी है।